झीटी रूम भर रही तार चुटी गुड़ा साइज करूला से जाऊ ता जीजू आसीगला से समय ता जीजू ताक ह कला से कहला कि यार तुम कुआड़े जावाई बाहर से समय से झीटी कहला कि मुझे मार्केट को जी से समय से झीटी जमी बुला ता जीजू देखिए आश्चर्य है कहीं ता स्त्री जगार ता शाड़ी थी से समय से कहला कि यार तो दीदी कुआड़े गला से समय से कहला तू तो दीदी ड्रेस पिंधिचु से भाविली कि तो दीदी से समय से कहला कौन है दीदी तो ना आउ आस जहाँ कहार अच्छे मो सहित कह से समय ता दीदी रही डोर साइड सबकि शुणुला से समय से कहला कि से जाइए बाहर को आउ से समय ता जीजू कहला कि ना मोर किसी कम ना मुझे जाऊँगी बाहर को तुम दीदी आसिले मत पठेदेव से समय से कहला कि हो ठीक अच्छे ता दीदी साइड रही सबकि शुणुला से आगे कर कौन भिडटी देखा तो आज सतरे श्रीकृष्णकर भक्त हो भिड को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर कमेंट बॉक्स में राधे राधे लिखिक निश्चय लिख शेष से बाहर आसिक बस से जाऊ ता दीदी आसला से कहला कि तुम लॉयल्टी आम टेस्ट करूँ।